नमस्कार साथियों, ये रहा बाल ट्रांसपोर्ट का पूरा गाड़ियों का लाइन है कलम्बोली में। और यहाँ पर ऑलरेडी आरटीओ है। यहाँ पर कलम्बोली आरटीओ का है। वहाँ पे देखो सब में लगा हुआ है और ये सब जमा किया हुआ है गाड़ी। बहुत सारी गाड़ियाँ आरटीओ जमा करके रखी। इसका पेपर नहीं किसी का वो नहीं और किसी का कुछ। इसके लिए यहाँ पर बहुत सारी गाड़ियाँ जमा हुआ है आरटीओ पे।